तुलसी का काढ़ा पानी में तुलसी की पत्तियां उबालकर बनाया जाता है। बड़े लोग मानते हैं कि यह शरीर को गर्माहट देता है और बदलते मौसम में अच्छा लगता है। तुलसी एक बहुत ही पवित्र और प्यारा पौधा होता है। यह हमारे घरों और आंगन में अक्सर पाया जाता है। दादी नानी के समय से ही तुलसी का उपयोग गर्म पेय बनाने में किया जाता रहा है, जिसे काढ़ा कहते हैं। जुकाम और खांसी के समय आराम देता है, गले को अच्छा महसूस कराता है, मौसम बदलने पर शरीर को सहारा देता है, शरीर को मजबूत रखने में मदद करता है, ठंड में गर्माहट देता है। इसीलिए घर के बड़े बच्चे को प्यार से चलो तुलसी का काढ़ा पी लो कहते हैं।